दोस्तों, आपके पास बजाज मैक्सिमा जेड थ्री व्हीलर है तो उसके रियर व्हील हब का जो ग्रीस होता है वो सूख जाता है, जिसके कारण बेयरिंग आवाज़ करने लग जाती है। और ये समस्या ज़्यादातर आपको बारिश के दिनों में देखने को मिलेंगी, क्योंकि सील के एरिया से थोड़ा बहुत पानी जब चल जाता है बेयरिंग पर तो ग्रीस इस तरह से सूख जाता है और बेयरिंग चलने वाले पॉइंट जो होते हैं एक्सल पर, उस पर भी निशान आ जाती है। ग्रीस खराब हो जाने के कारण आपकी गाड़ी का जो है साउंड अजीब सा आने लगता है पीछे की तरफ से। तो आप जो है समय समय पर इसके रियर व्हील हब पर ग्रीसिंग करवाते रहें। यदि आप ग्रीसिंग समय समय पर नहीं करवाइएगा तो आपका दोनों बेयरिंग टूट सकती है, दोनों बेयरिंग खराब हो सकती है और ज़्यादातर इस पर निडिल पिन बेयरिंग खराब होने की शिकायतें आती है।